नमस्कार दोस्तों तोटके मंत्रा यूटूब चैनल में आपका बहुत-बहुत स्वागत है दोस्तों आज का जो टोपिक है प्यार में ना कहने वाला खुद बात करेगा रात में सोने से पहले करे यह छोटा सा काम जिसको आप चाहते हैं वहत तरतेगा दिन रात दोस्तों यदि आप हमारे चैनल पर नए है तो लाइक और सस्क्राइब जरूर करे जिससे आने वाली वीडियो आपको मिलती रहे दोस्तो यदि आप किसी से बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं और वह आपसे बात करता है लेकिन आप उससे बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं लेकिन आप उसको कुछ कह नहीं पाते अपने प्यार का इजहार नहीं कर पाते तो यह चोटा सा उपाई करने से वह आपका प्यार में तड़प उठेगा वह दिन रात आपसे बात किये बिना सो नहीं पाएगा तो दोस्तों यह सोने से पहले चोटा सा काम कर दें वह आपका प्रेमी प्रेमी का जिसके लिए भी आप यह करेंगे वह मात्र दस मिनट के अंदर आपके प्यार में तड़प उठेगा तो दोस्तों उसके लिए आपको करना क्या होगा एक आपको प्लेन काविज लेना होगा और दो लेनी होंगी आपको लोंग और एक मारकर से आपको एक यंत्र बनाना होगा और एक आपको लेना होगा फूल दोस्तों यंत्र आपको किस प्रकार से बनाना होगा इस प्रकार से आपको चोरस बना ले इसके अंदर तीन लाइन डाल दें और इधर से इधर से डो लाइन डाल दें तो आपको सबसे पहले इसमें डालना होगा 21 इसमें डालना होगा आपको 22 और इसके अंदर डालना होगा आपको 21 इसके अंदर डालना होगा 22 और इसके अंदर अपने जिसको आप अपने प्यार के बारे में इजहार करना चाहते हैं आप चाहते हैं कि वह खुद परपोस करें खुद बात करें तो उसका नाम लिखते हैं इदर 28 इदर 27 इदर 26 इदर 8 7 5 3 तो इस परकार से आपको यंत्र बनाना होगा फूल को इस परकार से कर ले अपने उसका ध्यान करें जिसके लिए यह आपकारे कर रहे हैं दोस्तो यह उपाई बहुत ही महाशक्तिशाली उपाई है इस उपाई से काफी लोगों ने लाब उठाया है तो आपको दो लोग और इसको इस परकार से फोल्ड कर दें फोल्ड करने के बाद में जो लाल कपड़ा होगा उसको इसमें इसी परकार से इसको फोल्ड कर दें तो दोस्तो जैसे ही आप यह फोल्ड कर देंगे और इसको रात को अपने तके के नीचे रख कर सो जाएं और सुबह उठने के बाद में बिना मूँ धोए बिना शीशा देखे ये इस को इसी परकार से बहते हुए पानी में जल प्रवाह कर दें तो देखेंगे मात्र आपको दस मिनिट के अंदर आपके पास में अपने प्यार का फोन आने लग जाएगा वह आपके बिना रह नहीं पाएगा और वह खुद वह खुद कोल करेगा दोस्तो जादा जानकारी के लिए सक्रीन पर दियेगे नंबर पर संप्रक करें धन्यवा दोस्तो